रुको रुको भाई, तकलीफ क्यों कर रहे हो? मैं किस लिए बैठा हूँ, मैं भी इसको एडिट करके लगा सकता हूँ, ठहरो। मेरी ही बत्तियां करते हो क्यों तुम, मेरी ही बत्तियां। मेरे जैसे लोंडे होते हैं जो इन चीजों के लिए 5-5 हजार के एडिटिंग सॉफ्टवेयर ले लेते हैं, और तुम हरामियों लाइक शेयर और कमेंट भी नहीं करते हो। Pakara, Sarakapar, Sabarakara, Sarak. Abbas!